अस्सलाम वालेकुम भाई। आज माशाल्लाह से आपको 2025 की कुर्बानी के लिए बकरे लेके आए जो 21 बकरों की लाट है। और माशाल्लाह से इनकी एज बताता हूँ आपको, 11 महीने, 12 महीने और 13 महीने वाले। इसमें 4 से 5 बकरे 2 दांत हो चुके हैं। इंशाल्लाह वजन वेट एक जैसा है सबका और गारंटी शुदा इंशाल्लाह ताला 2025 की कुर्बानी वाले बकरे हैं। रेट भी बताएंगे, वीडियो मेरी पूरी देखनी है। मैं एक ऐसी मालूमात देता हूँ, हर बार ही आपको बताता हूँ कि धोखे फराड से बचे आप। पहले नंबर पे जो फराड करते हैं आपको पहले नंबर पे वो आईडी कार्ड भेजते हैं, ये देख लो भाई हमारा आईडी कार्ड है, और उनका आईडी कार्ड नहीं होता। और दूसरे नंबर पे वो वीडियो कॉल में नहीं आते। तीसरे नंबर पे वो आईडी कार्ड जो है ना अपने शहर में आपको गारंटी नहीं देते। वो चौथे नंबर पे आधी प्राइस बताते हैं जानवरों की, 3-4 बच्चों वाली 30-40 हज़ार रेट बताते हैं। इन लोगों से बचे। और उनके बाद इंशाल्लाह इनका रेट बताऊंगा। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसी से डील करेंगे। माशाल्लाह से बकरे देख लें कितनी प्राइस है। वैसे 75,000 70,000 के बकरे हैं, प्राइस करते हैं, डिमांड करते हैं। लेकिन एक बात बताऊंगा, दूसरी नहीं होगी, कमी पेशी भी नहीं होगी। कार्गो जो होगी वो भी आपकी होगी। कितना प्राइस दे रहा हूँ? 55,000 के हिसाब से भाईजान, 55,000 के हिसाब से। किसी और से फार्म से लेंगे वो आपको कम से कम 65,000 से कम नहीं देगा इंशाल्लाह। मैं 55,000 से हिसाब दे रहा हूँ। कार्गो आपकी होगी। अगर मैं कहूँ मेरी कार्गो है, मैं आपको 65,000 में दे दूँ, नहीं इंशाल्लाह जो साफ सुथरी बात है वो करेंगे। वीडियो कॉल करें, आप वीडियो कॉल में दिखाएंगे। पहले इंशाल्लाह जो भी भाई पहले रब्ता करेगा, यही बकरे आप पलाई करें इंशाल्लाह। 3 महीने 10 दिन रह चुके हैं माशाल्लाह से। माह रमजान भी आने वाला है, कल सुबह रोज़ा है इंशाल्लाह। अल्लाह के हुक्म से ये मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ नई वीडियो बना के, क्योंकि आज तारीख जो है वो भी आपको बताऊंगा। ये देख ले माशाल्लाह से 55,000 के हिसाब से कोई भी नहीं देगा भाईजान, अल्लाह के हुक्म से। और जल्द से जल्द रब्ता करें, ये चीज़ें मिलेंगी। एक एक बकरा आप चेक करें माशाल्लाह से, सबसे बेहतरीन बकरे माशाल्लाह से। ये देख सकते हैं भाईजान माशाल्लाह से, एक से बढ़कर एक बड़े बकरे। अच्छा एक बात मैं और बता दूं आपको, इनका वजन वेट जो है ना, इनका वजन वेट जो है ना 40 से 45 किलो वजन है। 11, 12 और 13 महीने वाले जो 2 दांत बकरे हैं इसमें। और माशाल्लाह से न्यू लाट आ चुकी है, 21 बकरों की लाट है। अल्लाह के हुक्म से जो भी भाई पहले रब्ता करेगा तो उसी से डील करेंगे। ये देख सकते हैं माशाल्लाह से, ये 21 बकरे हैं माशाल्लाह। बहुत ही नायाब लाट है इंशाल्लाह। ये नसीबों वाला ख़रीदेगा इनको। अच्छी खासी बचत करें आप इंशाल्लाह ताला। ये कम से कम ही आपका कुर्बानी पे सेल होगा तो 80-90 हज़ार का आराम से सेल होगा। इसमें कोई ऐसा बकरे भी हैं जो लाख का भी आपका सेल होगा। गलत बयानी नहीं होगी। मैं अगर आपको कहूँ 1.5 लाख का या 2 लाख का आपका सेल होगा, नहीं, कम से कम आपका 80-90 का लाख का सेल आराम से होगा। अगर बड़ा बाजार होती है, माल शार्ट हो जाता है, तो यही चीज़ें 1.5 लाख की आपकी सेल होंगी। ये देख ले भाईजान इंशाल्लाह 21 बकरे हैं। जो चीज़ मैं दिखा रहा हूँ इंशाल्लाह कार्गो करेंगे। कार्गो का सिस्टम ये है तो आपको अपने शहर में गारंटी देंगे। उनके बाद जब आपकी तसल्ली हो जाए उनके बाद हमें पेमेंट करें, ऐसे ना करें। गारंटी वाले बंदे बताएंगे इंशाल्लाह, उनसे पूछ लेना है कि यार सजाद किस तरह का बंदा है। अल्लाह के हुक्म से वो आपको बताएंगे कि ये बंदा सही है या गलत है इंशाल्लाह। ये चीज़ें देखें, 21 बकरे की लाट माशाल्लाह से। वीडियो मेरी पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर करना है। मेरे यूट्यूब चैनल माशाल्लाह गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है। इंशाल्लाह हर तरह की वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। छोटे बड़े जिस तरह के भी साइज़ वाले जानवर चाहे, जो भी आपकी डिमांड होगी इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे आपकी डिमांड जो है ना पूरी करेंगे। ये देख लें माशाल्लाह से जो लाट आपको दिखा रहा हूँ, अगर आप जल्द से जल्द रब्ता करेंगे तो यही लाट आपको मिलेगी माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देख लें भाईजान, एक से बढ़कर एक। और माशाल्लाह से आप लाइक शेयर ज़रूर करें, दिल से करें। इंशाल्लाह आपको रेट जो दे रहा हूँ बहुत ही मुनासिब रेट में दे रहा हूँ। थोड़ी सी बचत के साथ हमारा सेल परचेज का काम भी है, फॉर्म भी है। आए आप खुद भी आ सकते हैं, टोकन बयाना करेंगे तो ये चीज़ें मैं रोक लूँगा। इंशाल्लाह आप खुद आ जाएं,
बाकी के इंशाल्लाह ताला ये खस्सी हैं, ये थोड़ी बहुत ही मस्ती करते रहते हैं। खस्सी की गारंटी है मेरी, एक भी आंडू नहीं होगा इसमें, एक भी नुक्स वाला नहीं होगा। अगर नुक्स वाला कोई बकरा निकले तो वो मेरा वापसी होगा। ये देख लें माशाल्लाह। इंशाल्लाह ताला ये मैंने जानवर दिखाई हैं, अल्लाह के हुक्म से आपको पसंद आए होंगे। आप सीज़न लगाएं 2025 का, तो इंशाल्लाह ताला ढेर सारी बचत करें। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।